अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स। जैसा कि आजकल आपको पता है मौसम चेंज हो रहा है और ज़ाहिर है बच्चे बड़े सभी इससे मुतासिर हो रहे हैं। तो कुछ मेडिसन आपको बताते हैं आजकल के मौसम के हवाले से। अगर किसी को बुखार हो रहा है तो उसके लिए होम्योपैथिक मेडिसन बेलाडोना 30 दो ड्रॉप्स दिन में 3 मरतबा आधा कप पानी में मिलाकर लें। इसके अलावा अगर किसी को खांसी हो रही है, खुश्क खांसी है, जिसके साथ चेस्ट में पेन भी है और खांसने से सर पर भी प्रेशर आता है, जैसे कि बाज़ औक़ात सर भी दुखने लगता है कि पेशेंट को सर पकड़ना पड़ जाता है, तो इस कंडीशन के लिए ब्रायोनिया 30 लें, दो ड्रॉप्स दिन में 3 मरतबा आधा कप पानी में मिलाकर। इसके अलावा अगर किसी को नज़ला है, नज़ला ऐसा है कि जैसा कि मौसमी नज़ला होता है जो आजकल है, कभी बह रहा है तो कभी बंद है, उसके लिए आप बेलाडोना 30 दो ड्रॉप्स दिन में 3 मरतबा लें। ये तमाम मेडिसिन मैं बड़ों के लिए बता रही हूँ। अगर बच्चे हैं तो उसके हिसाब से आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएं एज के हिसाब से, तो फिर मैं आपको गाइड कर दूँगी। इसके अलावा अगर आपको किसी भी किस्म की बीमारी से मुताल्लिक़ मालूमात या उसका इलाज के बारे में डिटेल या मालूमात चाहिए या किसी भी चीज़ का ट्रीटमेंट आपको मालूम करना है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में आकर ज़रूर बताएं। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप हमारा चैनल सब्सक्राइब करें, लाइक करें, वीडियो को शेयर करें और कमेंट बॉक्स में आकर मुझे बताएं कि अब आपको क्या सुनना चाह रहे हैं या किस चीज़ के ऊपर, किस टॉपिक के ऊपर मैं वीडियो बनाऊं। इसके अलावा जिन लोगों ने मुझे सब्सक्राइब किया हुआ है उनके लिए मैं बहुत थैंक यू, बहुत शुक्रगुज़ार हूँ। आगे भी हमारी वीडियोस आप देखते और पसंद करते रहें। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।